सुबह सुबह पहली लौ सा लगता है, तुझे एक नजर देख लूं तो पूरा दिन खुशहाल सा लगता है। कभी कभी मुलाकात हो जाती है खुद से मेरी, कभी हर मोड़ अनजान सा लगता है। तुझे एक नजर देख लूं तो दिल खुशहाल सा लगता है। अगर मैं हूं गाना तो तू है उसका सुर, अगर मैं हूं दिल तो तू है उसकी धड़कन। अगर तुझसे ना मिलूं एक घड़ी भी तो यह शरीर बेजान सा लगता है। तुझे एक नजर देख लूं तो दिल खुशहाल सा लगता है। एक एहसान किया है खुदा ने मुझ पर तुझसे मिलाकर, एक एहसान किया है खुदा ने मुझ पर तुझसे मिलाकर, वो आजकल हर घड़ी मुझ पर मेहरबान सा लगता है। तुझे एक नजर देख लूं तो दिल खुशहाल सा लगता है। सच कहता हूं देखी है दुनिया भर की खूबसूरती मैंने, सच कहता हूं तेरी इन आंखों में है सच्चाई। तुझे सोचकर दूर हो जाता है अकेलापन मेरा, नहीं तो हर महफिल में अनजान सा लगता है। तुझे एक नजर देख लूं तो दिन खुशहाल सा लगता है। हाथ में थामे रखना दुनिया में भीड़ भारी है, कहीं खो ना जाऊं मैं ये जिम्मेदारी तुम्हारी। उसकी एक झलक पाने के खातिर हम भी सजने संवरने लगे, उसकी चांद जैसी सूरत देखने खातिर जहां से थे हम लड़ने लगे। जुल्फों की तो क्या ही बात करें, थी वो रेशम का माया जाल। लाख समझाना चाहा मन को पर ये मासूम तो था अनजान। हसी बदन था उसका जैसे सवारा हो किसी ने शिद्दत से, जैसे अल्लाह ने भी कर दिया हो फर्क उसके और औरों के जिस्म में। लोग तो काफी है जिंदगी में पर ना जाने क्यों उसमें अलग ही कुछ बात थी। मुस्कुराहट भी उसकी कहती थी कुछ मुझसे, ये बात मैंने मन ही मन की पहचान ली। चलती थी जब वो तो लगता था कि उसकी चाल में भी कोई राज है, आफताब जैसा नूर उसकी शायद रग रग में सवार है। सूरत से हसीन तो कई होते हैं पर सीरत से भी वो बेमिसाल थी, इसी वजह से शायद वो मेरे मुस्तकबाल का ख्वाब थी। आवाज उसकी में कुछ अलग सा ही सुरूर था, मेरे दिल को बस उसे ही पाने का फितूर था। चाहा उसे रब से भी ज्यादा मैंने पर कभी सामने उसके कह ना पाया, पर क्या मेरे बिन कहे उसे प्यार मेरा समझ ना आया। औरों की तरह नहीं थी हवस मुझे, एक अलग सा ही मेरा झुकाव था, उसको अपनी जिंदगी बनाओ बस इतना सा ही तो मेरा ख्वाब था। अब थोड़ा सा हर जिंदगी हर इंसान की जिंदगी में एक फेस आता है जब बंदा थोड़ा सा कंफ्यूज होता है कि व्हाट आई एम डूइंग, अब क्या करना क्या चाहता हूँ मैं, कि कुछ इंजीनियर बनना चाहता हूँ, मेडिकल करना चाहता हूँ, उसको समझ नहीं आता कुछ भी। तो आई वॉज ऑल्सो इन दैट फेस और तब मैंने ये लिखा था, जिंदगी इतना उलझी क्यों है तू, जिंदगी इतना उलझी क्यों है तू, वक्त के रास्तों से गुजर कर उम्र के जजीरों में खोई, चुपचाप खामोशी रहती ना रुके ना थमे एक पल भी, बेपाक बेपरवाह समय के साथ कदम से कदम मिलाती, हर घड़ी आगे बढ़ती जाती, जिंदगी इतना उलझी क्यों है तू। जानती है तू मोहब्बत होती है क्या, मानती है किस्मत भी होती है यहाँ, मेहनत तो कई करते हैं पर कामयाबी सबके नसीब में होती है कहाँ। मरते एक निवाले को कई है यहाँ और मारता शाही दावत को भी ठोकर है इंसान यहाँ। समझ नहीं पाता हूं मैं कई बार क्या दस्तूर मेरा भी होगा कुछ ऐसा ही, गुमनाम बेजुबान या लिखा जाएगा मेरा भी नाम किताबों के पन्नों में सुनहरे अक्षरों में, यहाँ जिंदगी ना उलझी क्यों है। अब इट वोंट बी फेयर कि अगर मैं आपको ये सब सुना के सैड स्टोरी अपनी सुना के और हल्का सा मोटिवेट ना करके जाऊं, तो जस्ट टू मोटिवेट यू अ बिट बिकॉज़ आई एम नॉट अ सैड पर्सन एनीमोर एंड नाइदर विल बी। तो इट गोज लाइक, कोशिश करता हूं कुछ करने की, अपना भी नाम इस जहां पे गढ़ने की, बड़ी मेहनत की मैंने जो मुकाम ये पाया, कोशिश करते हुए हारा तो मेहनत का जुनून बढ़ाया। डर लगता था मुझे औरों की रफ्तार से पर प्यार था मुझे अपने उस मुकाम से, गति जरूर कम थी पर हौसला पूरा बुलंद था, शायद इसी कारण मुकद्दर मेरे में दम था। पहुंचा हूं वहां जहां कई पहुंच ना पाए पर दिल मेरा अभी भी
आगे बढ़ना चाहिए। मानता हूं रास्ता है धुंधला पर मंजिल मेरी साफ है, पड़ता नहीं फर्क मुझे क्योंकि मेरी जिंदगी की कलम मेरे ही तो हाथ है।